गाइस हम वापस आ चुके हैं। तो ये है हमारी गन और यहाँ आपको ये लग रहा होगा, ये लग रहा है और ये है, इसे यहाँ से ऐसे ऐसे लगाना है तो फिर अच्छा लगने लगेगा। और अब ये इस यहाँ से करना है, यहाँ से ऐसे होगा। अभी थोड़ा और ये होगा। अब हमें इसे चलाना कैसे होता है, पहले आप वो सीखिए। पहले हमें यहाँ ये है, ये इसके अंदर एक चीज़ होती है होल, उसमें हमें बुलेट डालना होता है। और फिर ये पीछे का ये वाला पार्ट है, इसे फिर खींचना पड़ता है और फिर इस स्कोप से देख के मारना होता है। तो अभी ये है और अभी और भी मेरे पास ऐसे गन्स हैं। तो मैं अभी आज के लिए इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय।